देखो मुर्गा भाई, अगर करोड़पति बनना है तो मेहनत करना ही पड़ेगा। मेहनत? हाँ। कैसा मेहनत रे साला? आसपास कोई नहीं है, टोकरी तैयार है, पीछे घूमो, प्रेशर लगाओ और टोकरी भर दो। अगर तू 20 को अंडा पुरा दिया तो 10 रुपए के हिसाब से 200 रुपया तो आराम से निकल जाएगा। ससुरी के तोहर दिमाग सठिया गया है क्या रे? अरे कौन ची हुआ मुर्गा भाई? तोरा कितना बार समझा चुके हैं कि हम लोग मुर्गा हैं, हम लोग अंडा नहीं देते हैं। अरे साला, तुमको करोड़पति बनना है कि नहीं? भाड़ में जो तू अब भाड़ में जाए तोहर बिजनेस, हमको नहीं बनना करोड़पति। अच्छा बेटा, तू ऐसे नहीं मानेगा, आज तोरा पिछवाड़ा में हाथ डाल के अंडा निकालेंगे। चल। बाप रे, बात छोड़ना रे साला। हे अरे बाप रे।